और ये इन्होंने डाल दिया है पूरी मक्खन की टिकिया जो कि हल्की हल्की गुनगुनी हो रही है। वहीं मच्छरों के पास। भाई लड़ो मत, आपस में सद्भावना बनाए रखें। मक्खन पिघला दिया है लड़ों ने। और यह है शानू उस्ताद जो सीधा आए हैं डेरा से। ये अपना चिकन तकरीबन रेडी है। ये अब चिकन उठल के डलने लगे हैं, वापसी आ गए हैं। मक्खन भी तकरीबन पिघल चुका है। हम खा लेंगे ऐसे। बैठना इस पे हो गई है। और ये अब डाल दी भाई साहब, क्या डाल दिया आपने? ये क्रीम फ्रूट क्रीम या मतलब क्रीम अलमराई क्रीम? हाँ, ये सीक्रेट क्रीम। ये 400 साल पुराना इनका सीक्रेट है जो इनके परदादा ने इनको दादा दिया और बीच में दादी ले गई थी दूसरी, फिर दूसरी दादी लाए तो उन्होंने अपनी बनवाई। अब ये जो है मसाला थोड़ा हल्का हाथ रखते हुए, क्योंकि खाना बहुत है। ये हमारे मिस्त्री जी हैं जो डायरेक्ट दिल्ली 6 से आए हुए हैं और इनको साथ दे रहे हैं मम्मा। ऐसा कैसे? वो सब काट दिया जाएगा, फिक्र मत करो। और इसमें डाला ये चाट मसाला, ये स्पेशल ख़ानदानी मसाला है, कहीं नहीं मिलता है। इनको भी पता नहीं कहाँ से मिला है। सलाद ठंडी हो गई है। अरे पानी से हाथ धो। मक्खन तकरीबन रेडी हो चुका है और ये छलकाए जाम हो रहा है। हर जगह नहीं बनाता हूँ। हर जगह नहीं बनाता हूँ। मक्खन भी तो डालेगा। काय में डालूंगा मक्खन? ये प्लेट रेडी है। नान कहाँ गया नान? बटर खा के चिकन बन गया भाई साहब ये। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये क्या नाम क्या था चिकन का? असलम का बटर चिकन। और ये पूरा डाल दिया मक्खन। और ये कोलेस्ट्रॉल फ्री मक्खन है, इससे मोटे नहीं होते हैं आप। फाइनली दोबारा से चाट मसाला डाल दिया। ये आर पार निकालेगा आज, मुझे लग रहा है भाई साहब। मामला जो है बहुत स्ट्रॉन्ग।